शहजाद भाई, सबसे पहले हमने वेंटिलेटर को जब ऑन करना है, मोड्स में जाके पेशेंट चेक करना है कि हमारे पास पेशेंट कौन सा है। अडल्ट का पेशेंट है, पीड्स का है या इन्फेंट का है। अगर तो हमारे पास अडल्ट का पेशेंट है तो हम अडल्ट सेलेक्ट करेंगे और इसे स्टैंड बाय पे लाएंगे। फिर चेक करेंगे ये ब्रीदिंग सर्किट हमारा अडल्ट का लगा हुआ है या पीड्स का। ये भी 3 किस्म के होते हैं, अडल्ट का, पीड्स का और इन्फेंट का। और ये जो हमारा आगे फ्लो सेंसर लगा हुआ है, ये चीज़, ये भी 2 किस्म के होते हैं। अडल्ट और पीड्स का यही यूज़ होगा, इन्फेंट का चेंज होगा। इन्फेंट का उस वेंट के साथ लगा हुआ है, वो आपको मैं दिखा देता हूँ। अब जब हमने फ्लो सेंसर लगाना ना, इसमें सबसे पहले हमने देखना है ये ब्लू साइड हमेशा पेशेंट की तरफ रखनी है हमने, ठीक है। और ये सिल्वर साइड हमने ब्रीदिंग सर्किट की तरफ रखनी है। इसी तरीके से ये ब्लू साइड, ये ब्लू कलर है, ब्लू के साथ अटैच करने, सिल्वर सिल्वर के साथ करने। इसके ऊपर लिखा भी हुआ है ब्लू टूवर्ड पेशेंट, मतलब ये ब्लू जो आएगी ना पेशेंट की तरफ होगी।